Hey guys, welcome to my new blog Turtle with Anis। आज जा रहे हैं गाइस चाय पीने के लिए सुबह को। ब्लॉग इसलिए बना रहा हूँ मैं, ये बोला मेरा दोस्त चल चाय पीने चलते हैं। किधर जाऊँ चल निकलते हैं, फिर सोचेंगे किधर जाऊँ। तो चलो गाइस देखो ब्लॉग को। जाएंगे हम लोग, शायद कोलाघाट में ही जाएंगे। भाई बुलेट वाला बहुत तब से बहुत फटा रहा है भाई। फट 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 फट। चलो गाइस देखो ब्लॉग को। गाइस बताना संडे राइड का ब्लॉग कैसा लगा। अच्छा लगा, मस्त लगा या तोड़ फोड़। संडे राइड में मेरा एक दोस्त के ऊपर बहुत गुस्सा आ गया था गाइस मेरा। वो क्या बोलूं मैं, छोड़ो उन लोग को। पहले तो मेरे को रिक्वेस्ट किया भाई चलो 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 मुझको निकालो, मुझको फोन करना, मैं निकलूंगा। क्या बोलूं गाइस, कुछ बोलने का शब्द नहीं है। इसलिए मैं सोलो राइड करता हूँ गाइस। सोलो में ही मजा है, बहुत मजा है। बताना आपका भाई का गाड़ी कैसा लग रहा है आप लोग को। ठीक है भाई, क्या बताऊँ, बहुत डिसअपॉइंट हो जा रहा हूँ मैं। आप लोग वीडियो देख रहे हो, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, क्यों गाइस? सब्सक्राइब करो, आपको भाई को भी सपोर्ट करो गाइस। ऐसे क्यों? सपोर्ट करोगे तो अच्छा अच्छा कंटेंट लाऊंगा, वीडियो भी लाऊंगा। सपोर्ट करो। मेरा दोस्त मेरे को बोल रहा है कि मैं वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, वीडियो बनाऊंगा। मैं बोल रहा हूँ हाँ बना दूंगा मैं, तू भी ग्रो कर। भाई इस जमाने में अगर आप लोग इंस्टाग्राम फेसबुक यूट्यूब में अगर ग्रो हो गए ना, आप लोग सिक्योर हो चुके हो, सिक्योर हो जाओगे आप लोग। क्यों, इसलिए क्यों बोल रहा हूँ मैं। इंस्टाग्राम यूट्यूब में बहुत कुछ है भाई, बहुत कुछ। यहाँ पर एक बार अगर घुस गए ना, दिक्कत बहुत आएगी गाइस, बहुत दिक्कत आएगी। आपका ब्लॉग वायरल नहीं जाएगा, आपका वीडियो वायरल नहीं जाएगा। 2 3 4 30 40 100 अगर ब्लॉग डाल दे तो भी वायरल नहीं होगा। 101 वायरल हो जाएगा। इसलिए इसको छोड़ना कभी मत। बनाते जाना, बनाते जाना, बनाते जाना। छोड़ना मत ब्लॉग को, या फिर जो जो भी कंटेंट है छोड़ना मत, बनाते जाना। मेरे को मेरे दोस्त ने बहुत मोटिवेशन दिया, जब तू छोड़ना मत, तू बना, मैं तेरे पीछे खड़ा हूँ। वो मेरे पीछे ही बैठा हुआ है गाइस। चलो चलो गाइस देखो ब्लॉग को। कौन जा रहा है? सिग्नल पड़ा हुआ है गाइस, रुको। भाई बहुत ठंडी है गाइस, सुबह सुबह।
देखो बुलेट वाले को देखो, मेरा दोस्त ही है गाइस, क्या ही फटा रहा है। ब्लॉग को देखो, मजे करो, एंजॉय करो। ये देखो देखो देखो, क्या बोलो गाइस आप लोग को। आओ देखो ना, तो आओ पार कर जाओ, क्या है ये, ऐसा क्यों? आओ देखो ना, जाओ पार कर जाओ, ऐसा नहीं होना चाहिए गाइस, ऐसा आप लोग भी कभी मत करना। देखो कुछ नहीं बोल सकते इन लोग को, कुछ नहीं बोल सकते, बाप खड़ा आ जाए, इन लोग का बाप खड़ा आ जाए। राज भाई सब लोग का ही है, बाप का हो या बेटे का हो या दादा का हो, सबका राज है, लेकिन थोड़ा ध्यान से। उन लोग के को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क पड़ेगा हम लोग को। क्यों? आप लोग को पता है कि राइडर गैंग का बहुत नाम खराब है गाइस। ये कोई राइड करते करते किसी को ठोक दिया, एक्सीडेंट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, किस किसका ऊपर जाएगा गाइस? राइडर लोग का। अगर आप हेलमेट जैकेट पहना हो, कोई भी हो, हेलमेट और जैकेट पहना हो, तो आप लोग राइडर हो, समझ में आया यार? आप लोग राइडर हो, आप लोग राइडर के कैटेगरी में डालो। अगर आप लोग, कोई भी आम इंसान अगर एक्सीडेंट करेगा ना, तो बोलेगा राइडर लोग ने किया एक्सीडेंट। क्या बोलो आप लोग को, छोड़ो, हम लोग हमारे अंदर ही अच्छे हैं, तो भी चलो एकदम जहाँ पर जाएंगे वहां पर जाके ही मिलते हैं आप लोग के साथ। बाय। तो भाई हम लोग जिधर बोले थे ना चाय पीने के लिए आएंगे हम लोग, भाई चाय पीने के लिए कोलाघाट आ गए हम लोग। डेडिकेशन देखो हम लोग का भाई, ये बोला कि चलो चाय पीने चलते हैं, मैंने बोला चल, तो बोला किधर जाएगा, मैं बोला तुम जिधर लेके जाओगे, मैंने बोला चल। मैंने सोचा दिन में जाऊँ, फिर सोचा बंगन पे जाऊँ, फिर सोचा किसी और जगह जाऊँ, फिर सोचा कोलाघाट में ही आ जाऊँ भाई, जहाँ पर सुबह सुबह बहुत अच्छी चाय मिलती है। चाय पीने आ ही रहे थे, इसलिए ब्लॉग भी बना ही लेता हूँ, इसलिए ब्लॉग भी बना लिया। पहुंच गए हम लोग गाइस, इधर ये वाला नहीं, वो वाला, ये वाला चाय का दुकान पे। चलो गाइस हम लोग आ चुके हैं। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं, तो वहाँ पर वो चाय ले रहा है। हम लोग का डेडिकेशन देखो जो कहाँ पर आ गए, चाय पीने के लिए कोलाघाट आ गए। ये देखो मेरा गाड़ी, ये देखो चाय चल ले दो बिस्कुट। गाइस देखो बहुत अच्छा है, ये वाला चाय का शॉप है गाइस, ज़रूर आना गाइस। कैसा लग रहा है बताना, ब्लॉग क्या आएगा बताना। वो क्या चाय ले रहा है बताओ, क्या ले रहा है? चाय पीने के लिए कोलाघाट में? हाँ पहले बोला चल निकलते हैं चाय पीने के लिए, अभी बाकी है पहले चाय। हाँ सुन चला, चलो भाई सुबह चाय। तो गाइस देखो ये चाय, इसको देखो कैसा लगा भाई चाय, मस्त है ना? तो गाइस देखो इसका, मैंने बोल दिया चल तू निकलता है ना, तो मैं भी निकलूंगा। धीरे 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 कोलाघाट में पहुंच गया, रात को नींद नहीं आया गाइस, इसलिए हम लोग निकल गए।
ठीक है गाइस, आज के लिए इतना ही। लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करते रहना। बाय।